नमस्कार, मैं डॉक्टर कुणाल रॉय, कंसल्टेंट जनरल फिजिशियन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हेल्थ फॉर यू मल्टी स्पेशलिटी क्लिनिक। हेल्थ फॉर यू मल्टी स्पेशलिटी क्लिनिक में हमारे पास कई स्पेशलिटी डॉक्टर्स अवेलेबल हैं। पहला डॉक्टर नितीश कौरा। मैं डॉक्टर नितीश कौरा, हेल्थ फॉर यू क्लिनिक्स में कार्यरत ऑर्थोपेडिक कंसल्टेंट सर्जन हूँ। हमारे क्लिनिक पे हर प्रकार की ऑर्थोपेडिक समस्याओं का इलाज होता है। कंसल्टेंट डर्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर प्रियदर्शनी। आई एम डॉक्टर प्रियदर्शनी, चीफ डर्मेटोलॉजिस्ट। Here we have treatments available for all kinds of your skin, hair and nail disorders, including your acne problems and cosmetological problems. Dr. Nilesh Patil, जो कि general laparoscopic surgeon। मैं Dr. Nilesh Patil, general laparoscopic surgeon, and for you मैं कार्यरत हूँ। हमारे यहाँ पर surgery related सारी बीमारियों का इलाज होता है। Laboratory facilities, जो कि हमारे lab head Dr. Anand Jaiswal एक क्या करते हैं। मैं डॉक्टर आनंद हूँ, मैं कंसल्टेंट पैथोलॉजिस्ट हूँ, रिटायर्ड नेवी ऑफिसर हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो मशीनें रखी हैं वो स्टेट ऑफ द आर्ट है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारे जो सीबीसी की मशीन है वो जापानीज मशीन है। फिर ये हमारे हार्मोन एनालाइजर है। हमारे यहाँ पे लेजर फिजियोथेरेपी की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है, अल्ट्रासाउंड की भी फैसिलिटीज अवेलेबल है। हम यहाँ पे ईसीजी और इकोकार्डियोग्राफी की फैसिलिटीज भी रखते हैं, और बोन मिनरल डेंसिटोमीटर जो कि डेक्सा स्कैन की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। हेल्थ फॉर यू मल्टी स्पेशलिटी क्लिनिक में ये सारी सुविधाएं अवेलेबल है। हेल्थ फॉर यू इज अ कंप्लीट सॉल्यूशन टू योर हेल्थ। नमस्कार, मैं असलम न्यूज एंड नमान 24/7 आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज हमारे है अस्टीनाबाद उम्मत पब्लिक स्कूल। यहाँ अस्टीनाबाद और मिडिल पॉइंट उम्मत पब्लिक स्कूल दोनों ही मिल करके एक साथ साइंस आर्ट एंड क्राफ्ट एग्जीबिशन कर रहे हैं। आइए जानते हैं इस एग्जीबिशन के बारे में। उम्मत पब्लिक अस्टीनाबाद के प्रिंसिपल श्रीमती लैलम्मा मैम और उनके साथ मिडिल पॉइंट उम्मत पब्लिक स्कूल के हेड मिस्ट्रेस सेल्वी मैम से। जय हिंद मैम। Actually, we are conducting this exhibition together, that is Middle Point School as well as Mouth Public School, Astinabad, together we are conducting. It's an exhibition where our children from 1st standard to 12th standard participate, and it's a science, art and craft exhibition, as well as most of all the different subjects we have included, and like even adult also, that is artificial intelligence, robotics also we have included. And we have near about 9 to 10 rooms here, where many projects, near about 300 projects are placed. And we are so proud to say that our students have done a very excellent work. And we'll show the work in coming shorts and all. We are going to show the work and all. So thank you very much for coming here, sir. Jai Hind, sir. It's a proud moment for Ummat Public School. As we have organized our science, art and craft exhibition this year. With the name or with the theme, Echoes of Imagination. That theme itself expresses that what we want to sell to our public. Our children from class 1 to 12th are the participants in this exhibition. The exhibits which they have prepared is purely their imagination, which is being displayed through the exhibits. Of course, with the guidance of their efficient teachers, they prepared these models. We have included all the main subjects, actually, like what they are learning in the school. So that same learning, what they have learned till now, what concept they have learned till date, that they have expressed through the exhibits which they have made. So these exhibits are actually explaining their understanding level, their imaginations, and what all the things they have understood yet. So this exhibition, I think, is a fruitful thing, not only for the students. I would also like to thank with the students, our parents also, who were very supportive and encouraged their wants to participate in this exhibition. And this exhibition is really going to be a fantastic one, I feel. We have even invited the children from other schools. Like yesterday we had the children who are from Saraswati Shishu Mandir. They visited this exhibition. And the feedback which the children have given about the exhibition was very good. Today we have invited our MGIS students and Kamra school students. They have the visitors, they have come. You can interview them also. You can take a view from their students also. So basically these exhibitions we organized not only for exhibiting the exhibits, besides that actually to showcase the talents. Many times it happens, you know, sir, that students may have knowledge and skills with them, but if it is not properly channelized, that may not come out. Even they may not know about their knowledge, what they are having. It may remain hidden. So it's, I think, an opportunity for our children to showcase their hidden talent, knowledge, everything to the forefront, to bring it to the forefront.
So for that, I think this exhibition has provided a very good opportunity for our students. I'd also like to thank on behalf of Principal Ma'am and myself, our management committee also, who were excellent support for us in all the events whatever we conduct. So thank you so much, sir, for you to come and publicize our exhibition. Thank you. मैं बताएंगे आपने ये जो ड्रोन बनाया इस पे ये मैन्यूवर कैसे होता है, कैसे आपने डायरेक्शंस बदल रहा है, अप एंड डाउन कर रहा है, कैसे आपने किया ये फंक्शन? ये सर इसे ट्रांसमीटर से कंट्रोल होता है सर, जब मैं इसे ऊपर करूँगी ये ऊपर जाएगा, इसे ले सकते हैं। तो ये पूरा ही कंट्रोलेबल है आपके रिमोट कंट्रोल? यस सर। ये फीडबैक कॉलर है, आपको क्या अच्छा लगा वो लिख सकते हैं आप लोग। तो मेरे पीछे उपस्थित है कैमरा स्कूल के इन्वाइटेड छात्र, सातवीं और आठवीं कक्षा के बच्चे हैं, और जो इन्हें इनवाइट किया गया है उम्मत पब्लिक स्कूल की तरफ से, MGIS के छात्रों को भी इनवाइट किया गया है। तो अभी हम चलते हैं, बात करते हैं कामरा स्कूल के बच्चों से, उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा, कितना मजा आया उन्हें आज के इस एग्जीबिशन में। जय हिंद। तो आज वी हैव एक्सप्लोर्ड दिस स्कूल एंड वी हैव सॉन सो मेनी नेशनैलिटी एंड अबाउट अवर अर्थ, और हमारा जो पेरेंट्स ओलंपिक्स है उसमें से जो भी मेडल जो भी जीते हैं वो सब कुछ हम लोग देखते हैं। वी हैव सीन मेनी ग्रामर्स लाइक एडवर्ब्स, नाउन्स एंड इन हिंदी ऑल्सो वी हैव सॉ संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण एंड वी हैव प्लेड सम गेम्स इन हिंदी एंड इंग्लिश। देयर वाज जिग्सॉ पजल विच वी हैव सॉल्वड एंड द विनर will be given a chocolate. So by this we have get lots of ideas which we can utilize for our school exhibition upcoming which is there. So nice, everything was great, nice hard work. Morning, my name is Ajita Das, I am from class 8B from Kamraj English Medium School. So today we have came to Women Public School to explore this exhibition and we saw new things like many projects of science. Myself Ashobit from Kamraj English Medium School. We today came to Ummat Public School for seeing the exhibition of science, art and craft. We experienced the fusion of knowledge and innovation in the exhibition. I have seen many projects and I like the project of the projector which through which we can see the image which is formed on the front, and I like that project. And that I have seen also the FIFO and LIFA project, I like that also. Today we have come in the Ummat Public School for exploring science and art. We have come to Ummat Public School for this amazing art and craft exhibit. I like the model of FIFO volcanic eruption. तो चलते हैं, हम इनवाइट किए गए उम्मत पब्लिक स्कूल द्वारा इनवाइट किए गए दूसरे स्कूल MGIS स्कूल की तरफ, उनके बच्चों से हम जानेंगे, बात करेंगे उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा, कैसा लगा उन्हें आज का ये एग्जीबिशन। मेरा नाम प्रकाश है, मैं क्लास 7 से हूँ। तो आज का एक्सपीरियंस, आज का जो एग्जीबिशन था बहुत अच्छा था, अलग अलग गेम खेले और मतलब और जो जो लोग किए थे अपने दिमाग से वो भी अच्छा लगा हमको। दिस इज वाटर डिस्पेंसर, इट इज यूजफुल फॉर ऑटोमेटिक, फुल ऑटोमेटिक। मुझे सबसे अच्छा लगा वो इलेक्ट्रॉनिक्स वाला जिसमें उन्होंने वाटर डिस्पेंसर बनाया था ऑटोमेटिक, जिसमें अगर हम हाथ रखते हैं, ग्लास रखते हैं, खुद से पानी गिरता है। और भी काफी सारे चीजें थी जैसे मैथ्स का था, इंग्लिश का था, SST का था। तो उसमें SST में बेसिकली तीनों दिखाते हैं, हिस्ट्री भी दिखाते हैं, सिविक्स भी दिखाते हैं। और वहाँ में एक प्रोजेक्ट था जिसमें वोटिंग सिस्टम था कि वोटिंग सिस्टम कैसे होता है, इसमें अगर हम एक बटन दबाएंगे तो बीप का साउंड आता है। इट इज यूज्ड टू बिल्ड 3D मॉडल्स। हियर वी हैव द प्रिंट चिप, फर्स्ट वी हैव टू क्रिएट द 3D प्रिंटर, दिस वर्क्स एंड वी हैव टू बिल्ड, हियर इज द डिजाइंस ऑफ 3D, दीस आर द डिजाइंस ऑफ 3D. We have to select and upload the design
it will melt and comes. This is filament, sir. This is very important. This is a handmade projector, so it works by the help of magnifying glass, which focuses light from the device onto the screen, such as phone or stencil sheet onto the screen. I have made an ATM. An ATM allows customers with credit or debit card to carry out their basic banking transaction without the aid of human bank teller. We can see they are bright and their brilliance that reflected in their activity. And my favorite one was that biomath. आज का जो मतलब एक्टिविटी आज जो हम लोग एक्सिबिशन था बहुत मुझे बहुत अच्छा लगा और इन लोग जितना भी स्टूडेंट्स है जितना भी हम लोग को जो प्रोजेक्ट्स दिखाए वो भी हम लोग को देख के बहुत अच्छा लगा. मुझे साइंस में सबसे अच्छा लगा था हैंड वेसल एंड एसिड बेसल सॉल्ट, वो मुझे बहुत पसंद आया. सबसे अच्छा हम लोग के मैथ्स में डिजाइनिंग जो वर्क था वो, और साइंस में जो लंग्स वो सब डिजाइन बहुत अच्छा था. और मुझे सबसे ज्यादा अच्छे लगे वो कंप्यूटर और साइंस के लैब की सारे एक्टिविटीज. ज़्यादा से ज़्यादा मुझे अच्छे लगे वो फिल्टर वाले जिसमें हम लोग अपने से हाथ रखेंगे और वो ऑटोमेटिक गिरते रहेंगे. और मुझे चंद्रयान और वो वॉल्केनिक इरप्शन भी बहुत अच्छा लगा. दिस इज डिजाइन टू लैंड सेफली ऑन द लूनर सरफेस. इट यूजेस ए मेनी कॉम्बिनेशन ऑफ कैमरास, रेडार्स, एक्सेलेरोमीटर टू अचीव ए प्रिसाइज लैंडिंग. इट हैज अ सेट ऑफ शॉक एब्जॉर्बर्स लेट टू कुशन द लैंडिंग इम्पैक्ट. दिस प्रोजेक्ट इज बेस्ड ऑन हाइट एंड डिस्टेंस फ्रॉम ट्रिग्नोमेट्री. It is used to measure the angle and distance from the base, from the top, from the base. It is mainly used in architecture, surveyor and astronomic navigation. जैसा कि हम देखें आज साइंस आर्ट एंड क्राफ्ट एग्जीबिशन उम्मत पब्लिक स्कूल द्वारा आयोजित किया गया, जिसे इकोस ऑफ इमेजिनेशंस के थीम पे रखा गया था. हमने देखा कई आइडियाज बच्चों द्वारा, क्लास 1 से लेकर के क्लास 12 तक के बच्चों ने अपना आइडिया, अपने वर्किंग प्रोजेक्ट्स, अपने प्रोजेक्ट्स के माध्यम से प्रदर्शन किया. जहां हमें कई प्रकार के प्रोजेक्ट्स देखने को मिले, चाहे वो मैथ से रिलेटेड हो, साइंस से रिलेटेड हो, आर्ट एंड क्राफ्ट्स का हमने देखा. छोटे छोटे बच्चे वहां पे काफ़ी एनर्जेटिक और काफ़ी कॉन्फिडेंस के साथ में अपना एक्सप्लेनेशन करते हुए हमें दिखे. In this one more point, I would like to add, like the materials which we have used, that also we have just taken care that we try to avoid thermocols use, and we have used cardboards, chart papers, these kind of things we have included. Our teachers are hardworking, too much sincere as well as all teachers worked very hard, and the support and guidance given by the teachers it is in extreme level. As well as I have to say about parents also. Parents also supported too much, and because of their support as well as our teachers' support and our full management support only we could reach this level. हमने देखा उम्मत पब्लिक स्कूल का आज एग्जीबिशन, जहाँ पे टीचर्स का सहयोग काफी महत्वपूर्ण रहा यहाँ पर, और बच्चों ने भी टीचर्स के सहयोग से जो अपना स्कूल पे रह करके अपना प्रोजेक्ट बनाया वो काफी काबिल तारीफ था. जैसे हमें प्रिंसिपल मैम ने बताया, उन्हें वक्त दिया गया, समय दिया गया, उन्हें मटेरियल्स बताया गया कि क्या मटेरियल्स उन्हें यूज़ करना है, क्या अवॉइड करना है. हमारे इकोसिस्टम में जो एसेंशियल और नॉन एसेंशियल चीज़ है उन सभी को मद्देनज़र रखते हुए, जैसे कि प्लास्टिक बैंस है, साथ ही साथ अभी थर्मोकोल को भी अवॉइड कर रहे हैं क्योंकि वो भी हमारे एनवायरनमेंट के लिए हानिकारक है. तो इन सभी चीज़ को जो बायोडिग्रेडेबल, मोस्टली हमें देखने को ये मिला कि जो बायोडिग्रेडेबल चीज़ें हैं, जैसे थिन प्लाइस होते हैं, कार्डबोर्ड्स होते हैं, मोस्टली पेपर्स हैं, इन सभी को इस्तेमाल करके कॉटन्स हो गए, जहाँ हमें देखने को मिला फ्लफी का क्लाउड से लेकर के जो ग्रासेस वगैरह बनाए, मैक्सिमम जितना हो सके कोशिश किया गया कि बायोडिग्रेडेबल चीज़ों को यूज़ किया जाए, और ताकि इनके बच्चों के समक्ष भी ये चीज़ बनी रहे कि बायोडिग्रेडेबल चीज़ों को ज़्यादा यूज़ करनी चाहिए, और जो चीज़ें हमारे एनवायरनमेंट में, जो हमारे सॉइल को हानि पहुँचाती है, वो सभी चीज़ों को अवॉइड करें, जैसे कि प्लास्टिक्स, थर्मोकोल और भी बाकी चीज़ें. ऐसी टीचर्स के सहयोग, बच्चों का डेडिकेशन के साथ हमें देखने को मिला एग्जीबिशन में. एक एक प्रोजेक्ट काफ़ी खूबसूरती से, और उनका एक्सप्लेनेशन भी. देखने वाली बात यह है कि बच्चे अभी से इतना अलग हट करके सोच रहे हैं, उनका आइडिया कितना अलग है, उनका आइडिया काफ़ी इनोवेटिव है. कोई शक की गुंजाइश नहीं है इस पर कि हमारे भारत देश को ऐसे इन्हीं बच्चों में से कोई एक ऐसा सितारा मिल जाए, कोई एक ऐसा साइंटिस्ट मिल जाए जो हमारे भारत देश के लिए काफ़ी नाम रोशन कर ले. तो
इसी सोच के साथ कैमरा पर्सन दीपिका सोनी के साथ मैं असलम न्यूज़ अंडमान 24/7। जय हिंद।